एक पुरसुकून दिन में नन्ही चिड़िया अपने बच्चे के साथ घोंसले में बैठी थी। एक दिन जंगल में जोर का तूफान आया। दरख्त हिलने लगे, पत्ते उड़ने लगे और सब परिंदे अपने घोंसले छोड़कर उड़ गए। मगर एक नन्ही सी चिड़िया जिसका बच्चा अभी घोंसले में था, वो नहीं गई। उसने अपने पर फैलाकर अपने बच्चे को ढांप लिया। बारिश हुई, हवा चली, घोंसला टूटा, मगर वो चिड़िया टस से मस न हुई। सुबह हुई, तूफान थमा, दरख्त झुक चुके थे, मगर नन्ही चिड़िया और उसका बच्चा जिंदा थे। जंगल के सारे जानवर हैरान रह गए। सबक: मोहब्बत ताकत से नहीं, हौसले से जीती जाती है।